भगवते वासुदेवाय। नवम स्कंध तृतीय अध्याय सर्जाति वंशानुचरित तृतीय अध्याय वर्णित। श्रीशुक उवाच एबे हो शृण सावधाने मनुर वंशानुविधाने। सर्जाति नामे मनुसुत शुण हो ताहार चरित। स्वभावे ब्रह्मिष्ठ होइला अंगिरा जगे शिक्षा देला। सुकन्या नामे तार कन्या होइला रूपे अनुपमा। से कन्या पितार संगते आनंदे पशिला वनस्ते। कुमारी 5-7 संगे बने बुलई अति रंगे। से बने भृगुर नंदन तपस्वी नाम ताचवन। से बने निश्चल आसने बसई मुनि जोग ध्याने। बसिला अनेक बरस रहिला अस्थि चर्म शेष। बल्मीक कीट तार देहे मुख ढांकिले मूर्तिकाए। बल्मीक कुद प्राय दिशे केवल नयन प्रकाशे। एमंते राजकन्या गला च्यवन निकटे मिलिला। बल्मीक कुद मध्य भिन्न दिशई मुनिक नयन। अद्भुत बेनी ज्योति चाही सुकन्या मने विचारई। एत सुंदर ज्योति दिशे तेजेति मीर बने नासे। एमंत मने परिमाणी कंटक वृक्ष कंटाणी। सेवेनी ज्योति कला क्षत तक्षणे श्रविला रकत। बल्मीक मध्य शोणी बहे धारादि सई मुनि देहे। मुनि की अपराध कला शुण हे अभिमन्यु बला। तक्षणे राजार संगते अपर लोक थिले जेते। सर्वे होइले अपराधी होइला मूत्र द्वार रुंधी। सुकन्या संगे कन्या जेते थिले जे राजार संगते। केही न पारे मूत्र करी कांदंती मूत्र द्वार धरी। सर्वे करंती हाहाकार शुणी सर्जाति नृपवर। अद्भुत चाहि सर्वजन कन्या को बोलंती वचन। तुझे बनस्ते बुलुथिलु कह तू कि बाचरिलु। से कर्म बळेटिए व्याधि रहिला मूत्र द्वार रुंधी। सर्वे मरिबा एहि क्षणी सुकन्या कहे ताहा शुणी। भूतात बल्मीक उपरे ज्योति जुगल देखी खरे। अद्भुत प्राय मुहि मणि कंटक वृक्ष कंटाणी। भेदिली से ज्योति अद्भुत तक्षणे श्रविला रकत। ता शुणी नृपति बेगे मिलिला बल्मीकर आगे। संभ्रमे बेनिकर जोड़ी कहे बल्मीक तले पड़ी। भोकित बल्मीक तो देह रुधिर बहे किंपा कह। मु तोर कली अपराध तो ज्योति कन्या कला भेद। से कन्या स्वभावे चंचल
सर्वे पाइलु तार फल निरोध हेला मूत्र द्वार रखस रण गली तोर एमंत राजा वाक्य शुणी च्यवन कहे दुख बाणी भोनरूप भृगुर कुमर च्यवन ऋषि नाम मोर मुए अरण्ये तप करी चिंतई प्रभु नर हरि आसने बसिली निश्चल एमंते गला केते काल बल्मीक कीट मो शरीरे मांसरु धीर भक्षी खरे मृत्तिका मोहर उपरे मुखे आच्छादी निरंतरे देह भक्षिले स्वादुर से केवल अस्थिर हे शेषे एमंत मुनि मुख शुणी चरणे पड़ी नृपमणि धरिण मुनिक चरण बोलई कर परित्राण ए जेसु कन्या मो दुलणी एहेउ तुम्भर घरणी सत्य वचन ए मोहर एथकु साक्षी दिवाकर एमंत राजा मुख शुणी च्यवन कहे मंजु बाणी ए जेबे सत्य वाक्य तोर स्रबु सकल मूत्र द्वार शुणी से च्यवन वचन फिटिला मूत्र निरोधन सर्वे लभिले परित्राण एबे हो परीक्षित शुण मुनि की कन्या दान करी राजा चलिले निज पुरी निज जनक संगे मिसी च्यवन महिमा प्रकाशी सुकन्या च्यवन समीपे खटई मन अनुरूपे नित्य कल्पित भिक्षाणी जे मिले साक कंद पाणी एमंते शुण नृपवर विधाता विधि बलियार एमंते केते दिन गला सुकन्या रज प्रकाशिला से दिन प्रभातर काले अश्विनी कुमार मिलिले मुनि की नमस्कार करी बसिले आसन आबोरी च्यवन उठी मन तो से अश्विनी कुमारंक पासे पादार्घे चरण पूजिले अनेक स्तुति वाक्य कले बोलंती विश्वास कराई देवंक वैद्य तुम्भे दुई जे तुम्भ नाम उच्चारती रोग प्रबंधु से तरंती देख ए मोहर शरीर जरा अवस्था जर जर सजाती कन्या मते देला भाव भाव न जानिला देख ए कन्या पतिव्रता एहा कुहुआ बरदाता ए वृद्ध दुख मोर हर जुबा बयस मोर कर मु पुणी तुम्भ उपकार करिबी यथार्थ व्यवहार तुम्भे जे देव वैद्य दोषे जज्ञे न लभ सोम अंशे जज्ञे मु तुम्भंकु बरिबी आनंदे यज्ञ भाग देवी इंद्र की करीब मोहर जुबा शरीर मोते कर एमंत मुनि मुख शुणी अश्विनी सुते मने गुणी बोलंती मुनि मुख चाही एक कथा अन्यथा नुहई आंभर संगे सिद्धर दे स्नान कर प्रमादे
होइब अमर स्वरूप प्रत्यक्ष मंत्र बल देख ता शुणी च्यवन आनंदे बेगे पशिले सिद्धर दे तिनि हे हस्ते हस्त धरी जले बुड़िले बोली हरि तक्षणे रूप होई उठिले कन्या मुख चाही किय बा देवा पटांतर रूपे मोहिले सुर नर से कन्या तीरे चाहिथिला निज स्वामी की न चिन्हिला बिकले होई छन छन अनाई ताहांक बदन कर जुगल मुंडे देई बोलई कर त्राही त्राही मुझे बे सत्यपति व्रता निकटे दिय मोर भर्ता अश्विनी सुते ताहा शुणी स्वामी की देले तार आणी मुनि की नमस्कार होई स्वर्गे चलिले बेनी भाई शुण हो परीक्षित एबे सर्जाति यज्ञर आरंभे च्यवन आश्रमे मिलिला नयने अद्भुत देखिला निज कन्यार पासे बसी अछि पुरुषे तेज राशि सुकन्या आसी पिता पादे स्वभावे नमिला नंदे ताहाकू कल्याण न करी कन्या को बोले कोप भरी अद्भुत कर्म ए तोहर अत्यंत वृद्ध तोर बर तार चरण सेवा छाड़ी जुबा पुरुषे मन बढ़ी केमंते बलिला तो मती संसारे होइलु असती कुल दूषण कर्म कलु वृद्ध स्वामी को उपेक्षिलु जार पुरुषे कलु मती ए बड़ तोहर नीति उभय कुल कलु नाश पर पुरुषे तो विश्वास ए कर्मे पिता पति वंश नरके कराइलु बास एमंत पिता वाक्य शुणी हसी बोलई ता दुलणी भोता तो भ्रांति तू न कर एहिटी मोर निज बर एमंत पितार अग्रते सर्व कहिलाद्य प्रान्ते जेमंते स्वर्ग वैद्य आसी सुंदर कले जले पशी वृद्ध को जुबा रूप कले रथ आरोही स्वर्गे गले एमंते कन्या वाक्य शुणी अति आनंद नृपमणि तक्षणे दुहिता वचन अद्भुत शुणी से राजन अति आनंदे मोद भरी निज दुहिता कोल करी तक्षणे निज पुरे गला शुण हो अभिमन्यु बला निज भुवने नृपमणि च्यवन मुनि गृहे आणी आगम निगम उकते यज्ञ से कला बहुमते च्यवन बाके यज्ञ तार मिलिले अश्विनी कुमार ताहांकु सोम देवा बेले इंद्र मिलिला यज्ञशाळे वज्र उंचाई कोप भरे निषेध कला मंत्र स्वरे ता देखी च्यवन उठिले इंद्रर वज्र को स्तंभिले मारी न पारी वज्र कोपे इंद्र शरीर क्रोधे कंपे बोलई मुनि मुख चाही एकथा उचित नुहई
ଯଜ୍ଞେ ହାଙ୍କ ଭାଗ ନାହିଁ ଆହୁତି ଦେଉ କାହିଁ ପାଇଁ। ଚ୍ୟବନ ବୋଲେ ଇନ୍ଦ୍ର ଚାହିଁ ସତ୍ୟ ଯେ କରି ଅଛି ମୁହିଁ। ଏ ଯହୁଁ ଯୁବା କଲେ ମତେ ଆହୁତି ଦେବି ଯଜ୍ଞ ଅନ୍ତେ। ଯଜ୍ଞରେ ଶେଷ ଭାଗ ପାଇ ସନ୍ତୋଷ ହେବେ ବେନି ଭାଇ। ବ୍ୟାଧି ନାସିବେ ଯଜମାନେ ଏମନ୍ତେ ଚ୍ୟବନ ବଚନେ। ତୋଷ ହୋଇଲା ସୁରନାଥ ମୁନି ଛାଡ଼ିଲେ ତାର ହସ୍ତ। ସେଦିନୁ ସର୍ବ ଦେବେ ଯଜ୍ଞେ ତାଙ୍କୁ ସ୍ଥାପିଲେ ହବିର୍ଭାଗେ। ଶେଷେ ସେ ସୋମ ଭାଗ ପାନ୍ତି ଏବେ ହୋ ଶୁଣ ନରପତି। ଏମନ୍ତେ ଯଜ୍ଞ କର୍ମ ଫଳେ ପୁତ୍ରେ ଜନ୍ମିଲେ ରାଜା କୁଳେ। ଅତି ସୁନ୍ଦର ଅନୁପମ ଶୁଣ ହୋ ପୁତ୍ରଙ୍କର ନାମ। ଉତ୍ତାନ ବର ହିଆନର୍ତ ତୃତୀୟ ଭୂରି ସେନ ଜାତ। ସର୍ଜାତି ପୁତ୍ରେ ମହାତେଜେ ପ୍ରଜା ପାଳିଲେ ଶୁଭେ ରାଜ୍ୟେ। ଆନର୍ତ ନାମେ ମଧ୍ୟ ସୁତ ଶୁଣ ହୋ ତାହାଙ୍କ ଚରିତ। ସେ ନିତ୍ୟ ହରି ସେବା କରେ ତାହାର ପତ୍ନୀର ଉଦରେ। ରେବତ ନାମେ ପୁତ୍ର ଜାତ ହୋଇଲା ଅତି ବଳବନ୍ତ। ସମୁଦ୍ର ମଧ୍ୟେ ପୁର କଲା ତା ନାମ କୁଶସ୍ଥଳୀ ଦେଲା। ସେ ରାଜେ ବସି ଦିନା କେତେ ଭୋଗ ଭୁଞ୍ଜିଲା ମନ ସୁସ୍ଥେ। ନିତ୍ୟ ସେ ବିଷ୍ଣୁଙ୍କୁ ଚିନ୍ତଇ ତାହାର ଶତ୍ରୁ ନାହିଁ କେହି। ତାହାର 100 ପୁତ୍ର ଜାତ ତାହାଙ୍କ ମଧ୍ୟେ ଜ୍ୟେଷ୍ଠ ଭ୍ରାତ। କକୁଦ୍ମି ନାମ ତାର ହୋଏ ଇନ୍ଦ୍ର କମ୍ପଇ ଯାର ଭଏ। ରେବତୀ ନାମେ କନ୍ୟା ତାର ସୁନ୍ଦରେ ନାହିଁ ପଟାନ୍ତର। ସେ କନ୍ୟା ଘେନି ଅତି ଦୁଃଖେ ଆସି ମିଳିଲା ବ୍ରହ୍ମଲୋକେ। ଭୂମିରେ ନୃପତି କୁମାର ଯେତେ ମିଳିଲେ ତାକୁ ବର। ତାଙ୍କୁ ନ ଦେଲା କୁଳ ଶ୍ରେଷ୍ଠେ ମିଳିଲା ବ୍ରହ୍ମାଙ୍କ ନିକଟେ। ସେ ବ୍ରହ୍ମା ଘେନି ମହାଜଳ କରଇ ବିଷ୍ଣୁଙ୍କ କୀର୍ତ୍ତନ। କ୍ଷଣେ ରହିଲା ତାକୁ ଦେଖି ସେ ଧାତା କୀର୍ତ୍ତନ ଉପେକ୍ଷି। ତକ୍ଷଣେ ଚାହିଁ ତା ବଦନ ବୋଲନ୍ତି ମଧୁର ବଚନ। କିମ୍ପା ଅଇଲୁ ବ୍ରହ୍ମଲୋକେ ଏ କନ୍ୟା ଘେନି ମନ ଦୁଃଖେ। ବ୍ରହ୍ମା ବଚନେ ଦଣ୍ଡଧାରୀ ଚରଣେ ନମସ୍କାର କରି। ବୋଲଇ ଅତି ଦୁଃଖ ଭରେ ଏ କନ୍ୟା ଦେବୀ କେଉଁ ବରେ। ଏ କଥା ରାଜା ମୁଖୁ ଶୁଣି ହସି ବୋଲନ୍ତି କୁଶ ପାଣି। ଅଦ୍ଭୁତ କଥା ଏ ତୋହର ଭୂମିରେ ନ ବରିଲୁ ବର। ଯା କଥା ଅଇଲୁ ତୁ କହି ଭୂମିରେ ତାଙ୍କ ବଂଶ ନାହିଁ। ବ୍ରହ୍ମାଣ୍ଡ ମଧ୍ୟେ କାଳ ବଳେ ଅନେକ ଯୁଗ ବହିଗଲେ। ଯେ ପୁତ୍ର ନାତି ତାଙ୍କ ଥିଲେ କାଳର ବଳେ ନାଶ ଗଲେ। ସେ ଗୋତ୍ର ନାହିଁ ରବି ତଳେ ଶୁଣ ହେ ଯେତେ ଯୁଗ ଗଲେ। ପ୍ରଚଣ୍ଡ କାଳ ଲୀଳା ବଳେ ବିଷ୍ଣୁ ବିହରେ ରବି ତଳେ। ଶପଥ ବିଂଶ ଚତୁର୍ଯୁଗ ଭୂମିରେ କାଳ କଲା ଭୋଗ। ଅଧିକ 3 ଯୁଗ ଗଲା
କଳିଆଗମ ଆସି ହେଲା। ଦ୍ୱାପର ଯୁଗ ବସାନ ଏବେ ତୁ ଶୁଣ ମୋ ବଚନ। ଭାରାଜେ ନିବାରଣ ଅର୍ଥେ ବିଷ୍ଣୁ ଜନ୍ମିଲେ ଜଗତେ। ଦେବକୀ ଗର୍ଭେ ଦେହ ବହି ନୀଳ ଧବଳ ରୂପ ହୋଇ। ଅନନ୍ତ ବଳ ଭଦ୍ର ରୂପେ ଜନ୍ମ ଲଭିଲେ ମୋହ କଳ୍ପେ। ଏ କନ୍ୟା ରତ୍ନ ତାଙ୍କୁ ଦେଇ ଭବ ସାଗରୁ ତର ତୁହି। ଏମନ୍ତ ବ୍ରହ୍ମା ମୁଖ ଶୁଣି ଆନନ୍ଦ ମନେ ନୃପମଣି। ତକ୍ଷଣେ ନିଜ ପୁରେ ଗଲା ଶୁଣ ହୋ ଗୋବିନ୍ଦର ଲୀଳା। ତାହାର ଯେତେ ଭ୍ରାତା ଥିଲେ ଯକ୍ଷଙ୍କ ଭୟେ ପଳାଇଲେ। ସେ କନ୍ୟା ବଳ ଦେବେ ଦେଇ ଆନନ୍ଦେ କୃତ କୃତ୍ୟ ହୋଇ। ତପ କରଣେ ଶୁଦ୍ଧ ମନେ ମିଳିଲା ବଦରିକାଶ୍ରମେ। ବୋଲୋଇ ବିପ୍ର ଜଗନ୍ନାଥ ନବମ ସ୍କନ୍ଧେ ଭାଗବତ। ସୁଜନେଣେ ମତି କର ତରିବ ସଂସାର ସାଗର। ଅନ୍ତେ ପାଇବ ଚକ୍ରଧର ଏଣେ ବିଶ୍ୱାସ ମନେ କର। इति श्रीमद्भागवते महापुराणे पारमहंस्यां संहितायां नवमस्कन्धे सर्जति वंशानुचरिते तृतीयोऽध्याय।